morning to the amazing session of Baby and More. Here we'll discuss all the common issues which moms face, especially new moms who actually have no experience dealing with the toddler. So today we have with us nutritionist Supriya. She will guide us and tell more about how to take care of the nutritional diet of the baby, as well as treating colic, and also what is the best diet to give them in winters. Welcome, Supriya, to this amazing session. Hi, Radhika. Thank you so much for the beautiful introduction. Today, we have with us Radhika Bansal, founder of community Insta Mummies. She has created a beautiful platform for bloggers and moms pan-India to take out time for their own self and have a little me time, at the same time promoting female financial independence. Glad to talk to you, Radhika. Same here, Supriya. So I want you to tell everyone here listening to us, what is the best diet we should give to our little ones in winter, keeping in mind their nutritional needs? Yes, when the temperatures drop and the daylight hours are the shortest, जो नॉर्मल विंटर्स में होता है टेम्परेचर ड्रॉप्स होता है, दिन छोटे हो जाते हैं, एनर्जी लेवल्स कैन टेक अ बिग डिप राइट अलोंग विद द मूड. किड्स माइट बी लेस एक्टिव, होता है समर्स की कंपेयर टू विंटर्स थोड़े से वो इनएक्टिव हो जाते हैं. किड्स माइट बी लेस इनएक्टिव इन द कोल्ड विंटर मंथ्स, मेकिंग इट एक्स्ट्रा इम्पॉर्टेंट टू फोकस ऑन गेटिंग द राइट न्यूट्रिशन दिस टाइम ऑफ ईयर. बिल्कुल हमको ध्यान देने की जरूरत पड़ेगी इन विंटर्स में. ईटिंग हेल्दी विंटर फूड्स जो भी प्रोवाइड है उसको बिल्कुल ऐसा करो कि हेल्प कीप्स योर किड्स डिजीज फ्री एंड वार्म. करेक्ट न्यूट्रिशन विल हेल्प चिल्ड्रेन कॉम्बैट अ हेल्दी लिविंग ड्यूरिंग विंटर्स और योर चाइल्ड माइट फॉल सिक क्विकर कंपेयर टू अदर सीजन. सो वी हैव टू मेक अटेंशन इन द विंटर्स. या एक्चुअली विंटर्स वाला टाइम होता है ना, किड्स आर मोर प्रोन टू फॉल सिक, इम्यूनिटी थोड़ा वीक हो जाता है. वॉट आई फील बिकॉज आई एम डीलिंग विद माई टू किड्स, आई फील विंटर्स में अगर बच्चों का ध्यान रख लिया रेस्ट ऑफ द ईयर विल गो परफेक्टली वेल. दैट इज व्हाट आई फील. या ट्रू ट्रू. एक्चुअली वो विंटर्स में थोड़ा सा इम्यूनिटी एंड प्लस दीज डेज वी हैव अ लॉट ऑफ स्मॉग, टेम्परेचर ड्रॉप, एवरीथिंग मिक्सेस टुगेदर ना, it affects the health of the baby and most important is nutrition there. Yes, especially to like infant to 1 year, to bahut hi dhyan dene ki zarurat hai in winters mein. Yeah, correct. So I want you to share with us like what are the possible effects that can happen because of poor nutrition in babies. Because as a mom I know, because hum log sab cheeze link karte hain kisi bhi bacche ke acche nutrition se, achhi tarah se khane se, in sab cheezon se. So what are the ill effects of having poor nutrition in the kids? Kids are more prone to fever, cold, indigestion, tummy issues, nose block and colic issues too. In more general terms, it is recommended that kids should eat regularly and frequently, at least 3 meals in a day with occasional healthy snacks and plenty of water to keep them hydrated. I understand, because being a mom of two, itna difficult hota hai bachcho ki एपिटाइट को अंडरस्टैंड करना, या कब उनको भूख लग रही है, क्या उनको खाना है, कभी लाइक्स को डिसलाइक्स को इन सबको सिंक्रोनाइज करना. आई थिंक दिस इज ओनली मदरहुड जर्नी. आई फील यस, ये तो बच्चों में होता ही है. लाइक ये हमको, हम लोगों को मदर्स को क्रिएटिव होना चाहिए इतना कि अपने बच्चों को क्या, उनको कितना डिजाइन से हम फूड प्रोवाइड कर सकते हैं. लाइक सिंपल आपने फ्रूट्स काट के दे दिए, कोई बच्चा नहीं खाएगा. लाइक आपको उसमें थोड़ी सी क्रिएटिविटी दिखानी पड़ेगी. कोई भी फूड हो, कोई भी exactly. आपको इडली ही देनी है तो लाइक उसको भी आपको इतना लाइक माउथ एंड नोज सब बना के देना पड़ेगा, बच्चा कब खा लेगा. तो हम लोगों को भी क्रिएटिव होना पड़ेगा बच्चों के साथ. Yeah, this happens because you can't expect them to be always acting sensibly. या फिर बच्चों को हम mature नहीं समझ सकते कि हम जो उनको देंगे plate में वो खा लेंगे. And having two kids is like planning two different dishes at the same time every meal. Yes, but ये ना कि unhealthy snacks से better है आप उनको healthy snacks provide कराइए. सो बेटर है लाइक जो उनके स्नैकिंग आइटम है उनको हमें हेल्दी वे से उनको रिप्रेजेंट करना पड़ेगा. लाइक हम लोग कभी लेजी होके उनको चिप्स के पैकेट पकड़ा देते हैं एंड वो करते हैं, तो इसके बिहाफ में हमको उनको कुछ ना कुछ हेल्दी देने का हमें आदत डालना चाहिए इन डेली रूटीन. या बिकॉज अगर अभी लाइक इस एज में इफ दे इनकलकेट हेल्दी हैबिट, या फिर
विंटर सीजन को देखते हुए अगर उनके न्यूट्रिशन को हम बूस्ट करेंगे विद दोज प्रोडक्ट्स विच आर अ लिटिल वार्म विच हेल्प्स टू बूस्ट देयर इम्यूनिटी, आई थिंक लाइफ लॉन्ग इट इज गोइंग टू बेनिफिट देम विद दीज थिंग्स, नो? So, poor nutrition can impair our daily health and well-being for reduce our ability to lead an enjoyable and active life. जो मैंने आपको भी समझाया कि poor nutrition हमें बच्चों को नहीं provide कराने किसी भी हाल में, because वो हम अगर हम starting से देने लगेंगे तो उसके habit, आजकल मैगी बच्चों की favorite है, क्यों? क्योंकि हम लोगों को भी लगता है like easy है दे दो, अब वो उनके उस चीज़ के इतने habitual हो जाते हैं, तो हमें poor nutrition तो बच्चों को देना ही नहीं है. In the short term, poor nutrition can contribute to stress, tiredness, our capacity to work over time. It can be contribute to the risk of developing some illness and some other health problem. Like बच्चों में हो जाता है, iron deficiency बहुत common है, anemia in toddlers, constipation तो बहुत ज़्यादा ही हो जाता है बच्चों में. dietitian के advice के according भी हमको बच्चों को provide करना चाहिए जो भी वो suggest कर रहे हैं. छोटे बच्चों के साथ मैंने ये बहुत फील किया है, स्पेशली इन विंटर सीजन दे स्टॉप ड्रिंकिंग वाटर. व्हेन आई ऑब्जर्व दैट माय डॉटर, शी इज अ लिटिल यंग, शी इज 1.5 ईयर ओनली, वो पूरा दिन पानी नहीं पिएगी अंटिल एंड अनलेस आई गिव हर अ लिटिल वार्म वाटर इन द सिपर और एनीथिंग लाइक दैट. इसका इल इफेक्ट इट कम्स डायरेक्टली ऑन द डाइजेशन. आई फील जैसे कॉन्स्टिपेशन हो गया या फिर भूख नहीं लगना हो गया या थोड़ा टायर्डनेस या ये सब कुछ. वाटर इज ऑफकोर्स अ लाइक मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द डाइट. यस, या एग्जैक्टली दैट. सो हियर आई वांट यू टू शेयर विद अस व्हाट फूड्स अ मॉम शुड अवॉइड व्हेन द बेबी हैज कॉलिक्स इन विंटर. यस डियर, कॉलिक कॉजेस फूड्स कैन एंटर योर ब्रेस्ट मिल्क. ठीक है, बच्चा जब 0 to 6 मंथ में होगा तो जो फूड्स होगा वो ब्रेस्ट मिल्क से ही आएगा एंड अपसेट योर बेबी एज अर्ली एज 2 hours आफ्टर यू ईट टू पोटेंशियल इरिटेटिंग थिंग्स. जो भी हम खाएंगे उसके 2 hours के बाद वो बेबी को पहुंच जाएगा. कैफीन, अल्कोहल, स्पाइसी फूड, नॉन वेज, यू प्रोबेबली एक्सपीरियंस अनप्लीजेंट साइट्स. जब भी हम खाएंगे तब तक बेबी को ये चीज़ें हमें सामने इश्यूज होंगे कि अगर हम वो खा रहे हैं आफ्टर द फीडिंग बच्चे को वो कुछ ना कुछ गैसिक इश्यूज दे के जाएगा. यू प्रॉब्ली एक्सपीरियंस्ड, आपने कभी भी एक्सपीरियंस किया होगा कि आपने कभी कुछ अनहेल्दी खाया है या कुछ ऐसा एल्कोहल एंड ऑल कुछ. एग्जैक्टली, मतलब व्हेन आई वाज अ न्यू मॉम आई हैड राजमा चिकपी इन माय लंच एंड इवनिंग में अमायरा वाज क्राइंग, सॉरी अद्वैत वाज क्राइंग सो अनकंट्रोलेबली. That was the time I realized I should not eat those food which create so much gas in me or in the baby. So, rajma, chole, ye sab kuch avoid karne ke liye hume bola jata hai. Because when we are breastfeeding, we need to take care of each and every bite which we eat. It is directly affecting the baby's health, definitely. Yes, exactly. जैसे आपने बोला आपको राजमा सूट नहीं करता है, तो मोस्टली जो न्यूट्रिशंस एंड डाइटिशियंस होते हैं वो आपको मना करते हैं, लाइक जैसे गैस, जैसे गैस्ट्रिक फूड जस्ट लाइक ब्रोकली, अनियंस, ठीक है, एंड समटाइम ब्रसल्स स्पाउस एंड कॉलीफ्लावर कैबेज. ये मेनली आपको गैस बना देता है. गैस कैन कॉज अ लॉट्स ऑफ डिस्कम्फर्ट इन द स्टमक एंड इफ योर बेबी इज पर्टिकुलरली सेंसिटिव टू इट, एलिमिनेटिंग गैसी फूड्स. तो आपको बिल्कुल ही एलिमिनेट करना पड़ेगा अपने डाइट से. बेसिकली हमें कई बार ऐसा होता है ना कि कुछ फूड्स जो होते हैं वो पर चाइल्ड वैरी करते हैं, किसी बच्चे को सूट कर गए किसी को नहीं कर गए. माई डॉटर वॉज लाइक शी यूज टू हैप्पीली इंजॉय डेट्स, बट माई सन डिडंट लाइक डेट्स मच. वो जब भी खाता था इट यूज टू क्रिएट सम ईदर लूज मोशन और वॉमिटिंग इन हिम. तो कुछ फूड बेबी को बिल्कुल ही अवॉइड करने चाहिए, लाइक 0 to 6 मंथ हम लोग बिल्कुल भी कहते हैं कि आपको नहीं देने का है. जैसे क्या हो गया, रिफाइंड शुगर, ठीक है, डायरेक्टली तो आपको देना ही नहीं है. हनी हो गया, मोस्टली मैंने देखा है लोग मिल्क में हनी डाल के देते हैं, तो वो बिल्कुल भी नहीं देने. अप टू 1 year, तो यस यस यस, अप टू 1 year इट इज नॉट एडवाइजेबल. यू आर करेक्ट इन दिस, बट सी एवरी मॉम इज बैक्ड अप बाय द एंसेस्ट्रल स्टोरीज फॉलोड इन देयर हाउसेस, सो दे वो उसको फॉलो करते हैं ना कहीं इन अ वे टू डू समथिंग गुड टू द बेबी, बट इवेंचुअली वो हार्म ही कर जाता है अनटिल एंड अनलेस इट इज समथिंग वेरी
एक्सेप्शनली गुड. हाँ एग्जैक्टली, जो टीथर होता है ना, एक लाइक टीथर उन लोगों को देते हैं, उसमें वो हनी डाल देते हैं, कि हनी डाल के वो टीथर दे देते हैं. करेक्ट करेक्ट. भी अवॉइड, वो बहुत ज़्यादा गैस बनाता है बच्चे को. चीज़ हो गया, ठीक है, फर्मेंटेटेड कोई भी चीज़, ठीक है, पीनट्स हो गया, चीज़ हो गया, कैफीन प्रोडक्ट डायरेक्टली मदर्स को भी नहीं लेना चाहिए, एंड नॉन स्पाइसी फूड, ये सब जाके. करेक्ट, यस यस यस, आई अंडरस्टूड डेफिनेटली. मतलब वो चीज़ें जो है ना, 0 to 6 months या फिर मैं कहूँगी 0 to 8 months, तो बच्चे को डेफिनेटली मॉम ब्रेस्ट फीड पे ही रखना चाहिए फॉर अ बेटर एंड हेल्दी लाइफस्टाइल. हाँ, आपके ये 6 to 1 year बच्चे को जस्ट लाइफ लॉन्ग उसको हमेशा उसकी इम्यूनिटी स्ट्रांग हो जाएगी. लाइक अब जैसे कोरोना आया है, कुछ लोगों को कोरोना टच भी नहीं करा है, लाइक वो इतने 1 or 2 wave हो गए हैं, उनको टच भी नहीं करा है, तो आई थिंक उनकी या हाँ उनका फर्स्ट ईयर 2 year इतना स्ट्रांग हुआ होगा कि उनकी इम्यूनिटी ऑलरेडी बिल्ड हो चुकी है. So now I want you to share with us what should be the ideal diet chart for all the stages of the baby. मतलब पहले start करते हैं 0 to 6 months के लिए best diet क्या होती है? Yes, 0 to 6 months के लिए बच्चे को तो जो मदर खाएंगी वही जाएगा. Kids for a first 6 months get all the nutrition by what the mother eats. So breast feeding is important. तो breast feeding तो 1 to 6 से बहुत ही ज़्यादा important है. इन केस कुछ मेडिकल वो ना होगी, कभी कभी मेडिकल्स की वजह से मतलब ब्रेस्ट फीडिंग को रोक देते हैं. बी श्योर चाइल्ड फ्रॉम द 6 months to 1 year शुड ईट अ पोर्शन ऑफ एनिमल्स फूड्स मीन्स प्रोटीन लाइक मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट ईच डे. हर दिन हमें खाना पड़ेगा. प्रोटीन्स में हमें पल्सेस बहुत ज़रूरी है कि ऐड करना, लाइक चिक पीस, लेंटिल्स एंड पीस और नट्स. ऑरेंजेस भी चलेगा, बहुत अच्छा होता है ऑरेंजेस ब्रेस्ट फीडिंग मदर के लिए. एंड ग्रीन वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, ये मदर्स को डेली अपनी डाइट में कुछ ना कुछ इंक्लूड करना ही चाहिए. एड अ लिटिल ऑयल ऑफ फैट टू फूड फॉर एनर्जी. बी श्योर योर चाइल्ड स्नैक्स आर हेल्दी सच एज द फ्रेश फ्रूट्स, अवॉइडिंग ऑफर पैकेजिंग. मतलब हमें खुद भी नहीं खाना चाहिए अनस्पाइसी या फिर कुछ वैसा ज़्यादा स्पाइसी फूड या फिर अल्कोहलिक फूड नहीं खाना चाहिए, क्योंकि हमें बच्चों को फीड भी कराना है. गॉट इट. तो जो 6 months अबव वाले बच्चे होते हैं उनको हम हल्का सेमी सॉलिड इंट्रोड्यूस करते हैं उस टाइम पे. वो फेज बहुत इंपॉर्टेंट होता है बिकॉज उस टाइम पे वो एक आउटसाइड वर्ल्ड से इंटरैक्ट करना शुरू करते हैं इन टर्म्स ऑफ देयर फूड. सो देर आर मोर चांसेस ऑफ दीज बेबी गेटिंग प्रोन टू कॉलिक आई फील. तो उस टाइम पे उनके लिए क्या डाइट चार्ट फॉलो करना चाहिए? हाँ, उस टाइम के लिए हमको बहुत ही केयरफुल रहना चाहिए उनके खाने पे. फ्रॉम 6 to 1 month ओल्ड बेबी हाफ अ कप ऑफ सॉफ्ट फूड, ठीक है, बहुत सॉफ्ट फूड 2 to 3 times इन अ डे हमें उनको एक इंटरवल पे देना चाहिए. एकदम से मुझे उनको खिला नहीं देना चाहिए कि लाइक मैंने बाउल अब इसको लिया है तो बच्चे को खिलाना ही है. उनको 2 to 3 parts में उनको पूरा आपको फिनिश कराना है. शी शुड नॉट ईट अंटिल सीजन ईयर ओल्ड. वो खुद से नहीं खा पाएंगे या उनको खुद से नहीं अच्छा लगेगा जब तक वो 1 साल के नहीं हो जाते हैं. तो यू कैन स्टार्ट टू ऐड अ हेल्दी स्नैक्स, ठीक है, जैसे मैश्ड फ्रूट्स हो गए. वो फ्रूट्स अगर आप सॉलिड फ्रूट्स उनको नहीं पसंद है तो उनको मैश्ड फ्रूट्स दो. मदर मिल्क फॉर्मूला फीड द फर्स्ट थिंग दैट. मैश्ड पोटैटोज, रागी का कुछ भी चलेगा, रागी का चिल्ला चलेगा या रागी का घोल बना के उनको दे सकते हैं एज इट इज़ नमकीन या फिर स्वीट. ये अब इट्स अप टू यू. मूंग दाल बहुत ही सही है. मूंग दाल आप चाहो तो दाल की उसमें दे दो या फिर मूंग दाल के चिल्ले बना के दे सकते हैं आप. एंड द लास्ट वन इज फ्रूट्स. फ्रूट्स में भी कुछ मुझे तो ऐसा लगता है कि जब बच्चा खाना शुरू करता है तो मॉम्स के अंदर का मास्टर शेफ एकदम ऐसे ना स्टार्ट हो जाता है बिकॉज दे डेली ट्राई टू इन्वेंट एंड गिव न्यू फूड आइटम्स के काश बच्चा ये खा ले, शायद उसको ये अच्छा लगे. ऑल द बेबीज आर नॉट दैट वेलकमिंग टू द फूड. सो दैट टाइम द मदर शुड एक्चुअली इन्वेंट एंड डिस्कवर न्यू डिशेज एंड ट्राई टू लाइक डेली कुछ क्रिएटिव दोगे तो कुछ तो बच्चा खाएगा. बट वो बच्चे का मन पे है कि वो कुछ खाता है कुछ नहीं खाता, तो आपको उसमें थोड़ा सा इनोवेटिव रहना पड़ेगा. अगर वो सॉलिड फूड नहीं खा रहा है तो उसको मैच करके दो. एंड ऐसे कुछ उसको जैसे रागी है, डायरेक्ट रागी का चिल्ला नहीं खा रहा है तो उसको आप उसको देख लो उसकी उसके टूथ कैसे हैं या फिर उसके नमकीन टूथ है या स्वीट है तो उसमें आप चीनी मतलब इनॉन्सर्ट जैगरी हो गया, ब्राउन शुगर हो गया, उसको ऐड करके दे सकते हो या फिर नमकीन हो तो आप नमक डाल के दे सकते हो. फ्रूट्स में कुछ एग्जैक्टली मतलब हमें कहीं ना कहीं टीचिंग को मोल्ड करना पड़ता है बच्चे के टेस्ट के अकॉर्डिंग टू ट्राई टू फिट इन टू देयर चॉइसेस. यस ट्रू, दिस इज ट्रू. मतलब दिस इज आई एम टेलिंग यू फ्रॉम माय एक्सपीरियंस क्योंकि आई वाज नॉट दैट फूडी and I was not very good in cooking also. So, Advait ke time pe I started learning new dishes for babies. Baby
कि अलग अलग मंचिंग एंड दिस काइंड ऑफ डिशेज आई स्टार्टेड मेकिंग. अमायरा के टाइम पे इट वॉज ईजियर बिकॉज वो करती थी जो अद्भुत करता था. सेकेंड बेबी इज ऑलवेज टेकिंग इन टू वॉट द फर्स्ट बेबी इज ऑलरेडी डूइंग. उसके टाइम पे पेरेंटिंग वॉज अ लिटल ईजियर फॉर मी. और द सेकंड बेबी में आपको ये भी होता है, फर्स्ट बेबी तो बड़ा हो गया है, वो बाहर का भी देखकर आता है, वो भी आपसे बोलता है कि एग्जैक्टली यस. वैसे भी फर्स्ट बच्चे के लिए कुछ आगे रोल मॉडल नहीं है, सेकंड बच्चे के लिए ही हैज द एल्डर वन टू सी टू लर्न. यस एंड फॉर मॉम आल्सो सेकंड टाइम मदरिंग इज मच इजियर देन द फर्स्ट टाइम. फ्रूट्स में भी हमको उनको 1 ईयर जो 1 ईयर प्लस बेबीज होते हैं उनके डाइट में बेस्ट क्या इंक्लूड करने के लिए होता है 1 ईयर टू 2 ईयर आई शुड से. हाँ 1 ईयर टू 2 ईयर्स की बाकी जो चीज आपका चलाते आ रहे हो 6 मंथ टू 1 ईयर वही हमको थोड़ा सा कैरी ऑन करना है. बट उनमें हमें थोड़ा सा प्रोटीन पोर्शन और ऐड करना है. द बेस्ट फूड्स फॉर टॉडलर 1 टू 2 ईयर्स लाइक अ प्रोटीन, लाइक अगर वो नॉन वेज खा प्रिफर करते हैं तो लाइक मीट, सी फूड्स, पोल्ट्री या फिर एग्स, जो एग के फॉर्म में जो भी चीज़ें आती हैं, नट्स, सीड्स एंड सोया, ये हमें वन एग वाइट के एग वाइट्स नॉर्मली बच्चे बहुत आराम से वेलकम कर लेते हैं, सॉफ्ट भी होता है वो एग. हाँ एग तो बहुत ही चीज, एग का वाइट पार्ट, ओनली वाइट पार्ट, एग वाइट यस नॉट रिकमेंडेड अ होल योग. जैसे लाइक अगर आप उसको 2 एग दे रहे हो तो हाफ योग दो. हम 1:2 का रेशियो रखते हैं या फिर उससे भी कम का रेशियो रखते हैं. अगर 2 आप वाइट पार्ट दे रहे हो तो 2 वाइट पार्ट में जो योग होता है वो हाफ जाएगा. बाकी वाइट पार्ट तो आप उसको दे दो, उसको बिल्कुल भी नुकसान, क्योंकि उसमें सिर्फ और सिर्फ प्रोटीन होता है. प्रोटीन ज़्यादा नहीं देना है बट प्रोटीन नुकसान नहीं करता है. तो आप 2-3 एग्स वाइट पार्ट तो आप दे सकते हो बिल्कुल आराम से. सीड्स हो गए, सीड्स को भी आप डायरेक्ट फॉर्म में नहीं दोगे, उसको भी सोक करके दोगे, क्योंकि बिकॉज अभी तो सर्दियाँ चल रही हैं तभी हम सोक करके ही बोलते हैं, क्योंकि वो उनकी जो तासीर होती है जो बहुत गर्म होती है. तो आप अगर आप कोई भी स्पीसी से कुछ भी आप उसको सोक करके दोगे, कोई भी नट्स, वॉलनट्स हो गए, कैशूज हो गए और एलमंड्स हो गए, अगर आप उनको सोक करके दोगे तो कभी भी वो नुकसान नहीं करेगा बच्चों को, कि नहीं बच्चों को इसमें सर्दी हो या गर्मी हो. वो डाइजेस्ट करने के लिए भी ईजी होते हैं बिकॉज वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाते हैं, बच्चा चबा पाता है उनको आराम से, च्यू कर पाता है आराम से. इफ द बेबी इज ऑलरेडी हैविंग कॉलिक तो कौन सा फूड है जो उनको हेल्प करता है एट दैट स्टेज टू रिकवर फ्रॉम दैट कॉलिक. एक तो पहले तो ब्रेस्ट फीडिंग फीड जो अगर आप फीड कर रहे हैं या फिर कोई भी मिल्क, कोई भी डेयरी सच एज मिल्क, कोई योगर्ट हो गया, ठीक है. अब मैंने बोला कि 0 to 6 नहीं देना है, अगर आप चीज़ भी हेल्दी होता है, चीज़ सिर्फ फर्मेंटेटेड होता है, बट 1-2 ईयर्स के लिए आप उसको आराम से दे सकते हो. कैल्शियम, कैल्शियम से सोया मिल्क होता है, उसमें बहुत सारा कैल्शियम होता है. फ्रूट्स एंड वेजीज, ग्रेन्स में जो होल ग्रेन होते हैं, जैसे कि ओट मील हो गया एंड वीट ब्रेड हो गया, होल ग्रेन उनके लिए बहुत अच्छा, रागी हो गया, बाजरा, ज्वार, ब्राउन ब्रेड्स एंड ओट मील, ये सारे बच्चों के लिए कॉलिक में बहुत हेल्प करेंगे बच्चों को. करेक्ट करेक्ट, बिकॉज ये सारी चीज़ें वो होती हैं जो कहीं ना कहीं जो स्टमक की एसिड लेवल को थोड़ा नॉर्मलाइज स्टेबलाइज करते हैं, उनके पीएच लेवल को थोड़ा थोड़ा सा कम करती है तो वो स्टेबल हो जाते हैं. हमें थोड़ा सा उनको ग्लूटेन फ्री भी देना चाहिए, लाइक ग्लूटेन फ्री अब भी आप सुन रहे होगे लाइक डाइट में यूज करते हैं, बट ग्लूटेन फ्री बच्चों के लिए भी बहुत अच्छी डाइट होती है. या करेक्ट करेक्ट करेक्ट. नहीं ये बात तो है कि बच्चों को वैसे भी सारे फूड्स वो वेलकम नहीं करते. बेस्ट थिंग इज अगर वो मिल्क, मतलब आई वुड से मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स, कर्ड, खीर, आइसक्रीम्स और ये सब कुछ खाएं. आई थिंक दैट इज अ वेल न्यूट्रिशन डाइट फॉर देम. अब से गुड फ्रूट्स हो गए, जैसे बेरीज होते हैं ना, ब्रेन डेवलपमेंट के लिए बेस्ट होते हैं, जो पीचेस होते हैं, बेरीज होती हैं, कोई भी बेरीज होती है, एंटी ऑक्सीडेंट्स होती हैं, बट बच्चे नहीं खाते हैं तो वी हैव टू जस्ट, या उनके कोई स्मूदीज में आप उसको ब्लेंड करके दे दो, कोई भी शेक्स वगैरह, तो ये बहुत अच्छे ब्रेन डेवलपमेंट करते हैं. तो स्टार्टिंग में जितना आप केयर करोगे ना, बच्चा आगे उतना स्ट्रांग होगा. Crying is normal in babies as that is how they express their discomfort and attract their parent attention. But if your baby cries for an hour without no reason, he may have a colic. Okay? Few things you can do with a colic, like first one is medications. आपको उसको कुछ medication दे सकते हो. Singing and talking. Change your baby position like here and there. ठीक है? Change your baby positions. Warm bath will help the most. Burp your baby, knee exercises you have to do like this. Hold your baby in an upright position like that. Okay, best food to avoid colic versus colic causing foods for jo bhi like non-spicy food, alcohol and all, just avoid mother, usko avoid karein for the both baby and mother.
And the most important thing, there is a Woodworth cream water at least 3 days in a way. That's help your baby. Woodworth is like a bahut purani company hai, like 1953. My grandparents suggested me for my daughter. So I personally trust this. And ये बहुत ही सेफ है हर बच्चे के लिए. करेक्ट, यस, ये आप सही कह रहे हो. एंड ऑल्सो लाइक मुझे तो आज वाले सेशन में ये लगा कि येस आई हैव लर्न समथिंग न्यू. यू हैव सॉल्व मेरा जो इतने सारे डाउट्स थे. आई होप मेरी जो ऑडियंस थी जो हमारे सेशन को देख रहे थे बेबी एंड मोर के, उसमें जितने भी लोग थे आई थिंक सबके डाउट्स दे हैव गॉट क्लियर टुडे टू अ लार्जर एक्सटेंट. थैंक यू फॉर दिस अमेजिंग सेशन सुप्रिया, एंड ऑल्सो हेल्पिंग एंड गाइडिंग अस अबाउट winter nutrition in kids and how to treat colic, what are the like tips and tricks for a new mom. It was actually very enlightening to listen to you in this session. Thank you for your amazing time.